أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته This video is in English language as well as in Urdu language ये वीडियो इंग्लिश में भी है और उर्दू में भी है Now I want to tell you about the Dabatul Arsh which is mentioned in the Hadith MashaAllah all the Hadith the Sahih Hadith, the authentic Hadith, perfect Hadith also came true about Dawatul Arsh and the weak hadiths are also true and they have also come true mashallah so Dawatul Arsh which will be coming out of a hill and speaking to the mankind that scene has taken place now but in India in a place called Bhongir Raigiri where my place is there almost a small room is constructed from that area till the hill the distance between them from hill till this house is 980 feet just like Safa and Marwa distance exactly Safa hill is at the distance of 980 feet from Marwa So the prophecy was actually symbolic mentioned in the hadith Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam had the vision of the Dabatul Arsh the spear the beast of the earth which will come out from a hill and Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam had the vision that Dabatul Arsh will come out of a hill from Safa where the black stones are there and from there the Dabatul Arsh will speak during forenoon so mashallah this vision was very important and it came true the interpretation of this vision came true perfectly but in India so Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam also told that to one of his sahabi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam showed a place which is away from Makkah Makkah actually symbolically it means the village of the Mahdi alayhi salam okay I am trying to interpret the dream to you Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam told that a small dry place will be there away from Makkah means Upparpalli is the area the village where I am living from there a place away from there it will be a dry land piece of dry land so it is Bhongir Raigir and around this dry land there will be sand means there will be loose sand available around this dry land and there will be a distance of 980 feet between the house of the Mahdi and the place where Mahdi is living and the hill which is considered as Safa so exactly the similar place which Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam had seen in the vision about Safa Marwa and Dabatul Arsh coming out of a hill and the black stone from the black stones that prophecy came true but in India Hyderabad Andhra Pradesh Telangana now the Telangana Andhra Pradesh is different now from Telangana a place is there Nalgunda district Bhongir Raigir village it has come true mashallah मैं ये बयान करना चाह रहा हूँ ऐ मुसलमान भाइयों कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ख्वाब देखा वो ख्वाब ये था कि दावतुल अर्ज निकलेगा सफ़ा पहाड़ी से और मरवा सफ़ा के रास्ता समझे मरवा से शुरू होता है सफ़ा पे एंड होता है सफ़ा एक पहाड़ी है और वो पहाड़ी से निकलेगा और कलाम करेगा क्योंकि लोग जो है आयतों का इनकार करते होंगे और सबसे बड़ी आयत खुरबे ख़यामत की महदी अलैहिस्सलाम खुद है ईसा मसीह जो मैं हूँ लिहाजा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो ख्वाब बताया गया था वो ख्वाब ये था कि मक्का से दूर एक ड्राई ज़मीन होगी यानी एक सूखी ज़मीन होगी बंजर ज़मीन होगी वहाँ पर अतराफ में रेत होगी और वहाँ पर जो है वहाँ से निकलेगा दावतुल अर्ज सफ़ा पहाड़ी से जिसके हाथ में होगा मूसा अलैहिस्सलाम का आसा यानी मूसा अलैहिस्सलाम की लकड़ी और
उसके ऊपर सुलेमान अलैहिस्सलाम की रिंग लगी होगी जो काफिरों को मार्क कर देगा और काफिरों को जो है ना काला कर देगा चेहरों को, और जो ईमान वाले होंगे उनके चेहरे रोशन हो जाएंगे। वो पूरी हुई माशाल्लाह से, लेकिन हकीकत में वो सफ़ा और मरवा जो मक्का में है काबा के पास, वो नहीं निकला। वो निकला, उसकी ताबीर निकली, उसकी ताबीर इंडिया निकली। क्योंकि यहाँ पर जो जगह है जहाँ पर मैंने एक रूम बनाया है, वो रूम से लेकर वो पहाड़ी के दरमियान जो डिस्टेंस है वो 900 फीट है। बिल्कुल मोहम्मद मुस्तफ़ा आजम का जो ख्वाब पड़ा था उसकी ताबीर में बिल्कुल वैसे ही मामला हुआ है, लेकिन वो यहाँ पर निकली। वो मक्का से मुराद मेहदी अलैहिस्सलाम की रहने की जगह यानी एक विलेज, वो निकला ऊपर पल्ली जहाँ पर मेरा घर था, जहाँ पर मेरा घर तोड़ा गया, वहाँ से दूर ये इलाका भोंगिर रायगिर विलेज में निकला। और बिल्कुल वैसे ही चाश के वक्त वो जानवर निकला और कलाम किया, क्योंकि लोग आयतों का इनकार करते थे और ईसा मसीह मेहदी अलैहिस्सलाम मैं अल्लाह की सबसे बड़ी आयत हूँ खुरब क़यामत की। क्योंकि आप देखिए हदीस में आता है कि बहुत बड़ी निशानियों में से निशानी के माने आयत के होते हैं, तो क्योंकि लोग मेरा इनकार करें तो वो निकला पीकॉक मोर यानी दावतुल अर्स, जिसे तेलुगु में नेमेली भी कहते हैं, और माशाल्लाह से वो निकल के मेरी कई बार गवाही दिया है। तो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो ख्वाब पड़ा था कि सफ़ा की पहाड़ी से निकलेगा और मरवा के दरमियान और वो ड्राई लैंड रहेंगी, तो वही ड्राई लैंड है यहाँ पर, सूखी ज़मीन। पेपर में भी ड्राई लैंड बोलकर लिखा हुआ है और अतराफ में सैंड होगी, रेती। वो रेती को जमा कर कर ही मैं रूम बनाया हूँ। मैंने रेती बाज़ार से नहीं ख़रीदी, थोड़ी सी ख़रीदी थी एक बार, लेकिन काफ़ी रेती वहाँ पर अवेलेबल है जो बारिश की वजह से जमा हो जाती है, तो उसको जमा कर कर रूम बनाए गए। लिहाजा ये वाक़या हुआ और उस पहाड़ी पर, सफ़ा पहाड़ी पर यानी सफ़ा से मुराद वो पहाड़ी ये निकली जो भुवनगिरी, भुवनगिरी के भी अगर आप लफ्ज़ देखें तो ये टोटल 11 लफ्ज़ होते हैं और 11 का टोटल 2 होता है। 2 से मुराद जो है ना दावतुल अर्स का भी कोडिंग में मैं बताया हूँ 2 है, और रायगिर से मुराद जो है ना 6 अल्फाज आते हैं रायगिर में, और उससे मुराद सूरह अनमल के भी 6 अल्फाज आते हैं। तो ये सारे मैं कोडिंग, न्यूमेरिकल कोडिंग भी दे रहा हूँ माशाल्लाह से। देखिए द प्रोफेसी जो थी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, वो हिंदुस्तान में पूरी होना था, उस जगह पूरी होना था जहाँ मेहदी अलैहिस्सलाम रह रहे हैं। तो मेरे घर को खाने काबा बताया गया है, यानी इससे मुराद अल्लाह के खलीफा का घर, अल्लाह का घर नहीं, लेकिन ख्वाब में मोहम्मद मुस्तफा को काबा बताया गया। तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मेरा घर काबा है, मैं ये कह रहा हूँ कि वो जो ख्वाब मोहम्मद मुस्तफा को पड़ा था उससे मुराद ये है कि मेहदी अलैहिस्सलाम का घर, और सफा मरवा से मुराद वैसी ही मुशाबहत में वैसी एक जगह रहेगी जहाँ से दावतुल अर्ज़ निकलेगा। तो वो निकला है एग्जैक्टली भुनगिरी पहाड़ से जहाँ पर ये वाक़या हुआ और चाश के वक्त, और कई 100 मरतबे गवाही हो चुकी है। लिहाजा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दी हुई बशारत पूरी हुई। सो द प्रोफेसी ऑफ मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम केम ट्रू। सो काइंडली रीड द डिस्क्रिप्शंस गिवन बिलो। ऐ मुसलमान भाइयों, क्या ये अल्लाह ताला का करिश्मा नहीं? क्या अभी भी आप मेरा इनकार करते हैं? क्या आपको नज़र नहीं आता कि दावतुल अर्ज़ गवाही दे रहा है? देखिए YouTube.com पर जाइए और सर्च बॉक्स में मारिए मसीहा मेहदी दावतुल अर्द पीकॉक मिरेकल। आप देखिए कई वीडियोस के कैसे गवाही दे रहा है। काइंडली गो टू द YouTube.com सर्च बॉक्स एंड टाइप देर मसीहा मेहदी MAHDI मेहदी दावतुल अर्द पीकॉक मिरेकल्स एंड सी so many videos that Dawatul Ars is speaking in my favor, because people are not believing the verses of Allah, the signs of Allah, and I am one of the signs, greatest signs of the end time. So now anytime sun can rise from west, remember repentance doors are not yet closed. Yaad rakhiye, abhi bhi tauba ke darwaze baki hai. Log inkar kar rahe hain, world wide mujhe dekh rahe hain, पाकिस्तान में देखे, अमेरिका में देख रहे हैं लोग, लंदन में देख रहे हैं, दिल्ली में देख रहे हैं, हर जगह देख रहे हैं यूट्यूब के ज़रिए। लिहाजा क्या मेरा ये प्रीच करना, क्या मेरा तबलीग करना आपको नज़र नहीं आता? क्या लोग, अय मुसलमानों जागो जागो, अल्लाह ताला के कलाम पूरे हो रहे हैं। अय मुसलमानों, मैं तो हलब इस्लाम के लिए आया हूँ, तुम लोगों के खातिर आया हूँ। अल्लाह ताला के वादे हैं, अल्लाह ताला ने मुझे भेजा है, मैं ईसा मसीह मेहदी अलैहिस्सलाम हूँ, मैं अल्लाह का रसूल हूँ बगैर किसी भी नबूवत के। याद रखो, रसूल के माने खासिद होते, भेजा गया हुआ। याद रखो अल्लाह ताला के वादे पूरे हो रहे हैं। आज शाम के 7:30 बज रहे हैं,
23 नवंबर 2015 ओके टुडे इज 23 नवंबर 2015 नाइट अराउंड 7:30 PM अल्लाह हू अकबर काइंडली रीड द डिस्क्रिप्शंस गिवन बिलो ओके